हाँ, इसमें बताइए आपने कैसे बनाया है इसको। ये उड़ने वाला है, उड़ेगा तो इसको यहाँ तो ये मतलब जहाँ ज़मीन रखेंगे तो उड़ने से स्टार्ट हो जाएगा ये। तो थ्रो करना पड़ता है, थ्रो करना पड़ेगा इसको। तो इसको थोड़ा फंक्शन बताइए मुझे, कैसा क्या फंक्शन है। वो जो शुरू में रखा हुआ वो क्या है? बैटरी है ये, बैटरी है ये, ओके। इसका ब्रशलेस मोटर है, हाँ मोटर है ये, ओके। प्रोपेलर है, हाँ विंग्स है, ओके। नीचे इसकी सर्वो आर्म लगे हैं। हाँ सर्वो आर्म ये रॉड है जो सर्वो विंग पुल करता है। अच्छा, तो इसका काम, ये जो विंग्स, इसका काम क्या है? इससे ये ज़्यादा ऊपर फ्लाई होता है, टर्निंग देता है, नीचे आता है, ओके। फ्लाई होगा, इससे नीचे आ रहा है, इससे टर्न होगा। हम्म। फेंक के दिखाना पड़ेगा इसको, ओके। क्या नाम है आपका? जैद फरीदी। हाँ, जैद फरीदी। जैफ फरीदी, वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छा है आपका, ओके। Show how you're going to run it. Just let me. मतलब जब हवा इससे टकराएगी तो ये ऑटोमेटिकली ऊपर उठ जाएगा, है ना? हाँ, फंक्शन, यस। वो एरोडायनामिक है। हाँ हाँ हाँ। It should be in an open place. Yes, ma'am. Huh? And it will fly. Really? चलिए, बहुत अच्छा आपने बनाया है, आई रियली अप्रिशिएट योर वर्क, ओके। चलो, थैंक यू। बहुत अच्छा बनाया है आपने, मतलब ये पूरी प्लानिंग आप ही की है, वेरी नाइस। किसी की हेल्प नहीं लिया आपने।